सीटी इंडिया न्यूज न्यूज लोकप्रिय सुरक्षारक्षक वाहन चालकांना केली मारहाण गुंथळा शिवारातील प्रकरण महिला कामगारांमध्ये दहशत कंपनीतील महिला कामगारांना त्यांच्या घरी सोडून देण्यासाठी गेलेल्या सुरक्षा रक्षक व वाहन चालकास गावातील दोन गुंडांनी जबर मारहाण केली दोघेही गंभीर जखमी झाले दोन्ही गुंड तरुणी व महिलांची छेड काढत असल्याने महिला कामगारांमध्ये भीतीचे वातावरण निर्माण झाले आहे ही घटना मौदा पोलीस ठाण्याच्या हद्दीतील भंडारा नागपूर महामार्गावरील गुंथडा तालुका कामठी शिवारात शुक्रवारी दिनांक अठरा एप्रिलच्या मध्यरात्री बारा वाजून वीस मिनिटांच्या सुमारास घडली सौरभ गजानन भाकरे वय पंचवीस वर्ष व आर्यन वीर वय वीस वर्ष दोघेही राहणार गुंथडा तालुका कामठी अशी मारहाण व छेड काढणाऱ्या गुंडांची नावे असून सुरक्षा रक्षक दर्शन डहाके राहणार माथनी तालुका मौदा व वाहन चालक अमोल ठाकरे राहणार गुमथळा तालुका कामठी अशी जखमींची नावे आहेत दर्शन व अमोल गुमथळा शिवारात असलेल्या हल्दीराम कंपनीत नोकरी करतात याच कंपनीत गुमथळा येथील काही महिला कामगार काम करतात शुक्रवारी रात्री सुट्टी झाल्यानंतर दोघेही त्या महिलांना सोडायला गेले असता खाली उतरत असताना सौरभ व आर्यन यांनी त्यांची छेड काढायला व अश्लील शब्दात बोलायला सुरुवात केली या महिलांना एकटे का सोडले नाही असं विचारणा करत दोन्ही गुंडांनी दर्शन व मत वाद घालत त्यांना जबर मारहाण केली त्यांनी जिबे मारण्याची त्यांना धमकीही दिली आणि दोघे पडून गेले त्यांच्या तक्रारीवरून मौदा पोलिसांनी दोन्ही गुंडांविरुद्ध भारतीय दंड संहिता एकशे पंधरा एकशे अठरा एक अन्वय गुन्हा दाखल करून तपास सुरू केला प्रकरण दडपण्याचा प्रयत्न गुंथळा येथे गावगुंडांचा उपद्रव आणि महिला कामगारांचा त्रास वाढला आहे मौदा पोलिसांनी गुन्हा दाखल करून दोन्ही आरोपींना अटक केली आणि नंतर सोडून दिले या गुंडांना स्थानिक पाठीशी घालत असून त्यांचा बंदोबस्त करण्यात हेच नेते सहकार्य करीत त्यामुळे त्यांची हिंमत वाढली असून प्रकरण दडपण्याचा प्रयत्न केला जात असल्याचा आरोप कंपनीतील कामगारांनी केला आहे मौदा पोलिसांनी योग्य कारवाई करून या गुंडांना वठणीवर आणावे अशी मागणी कामगारांनी केली आहे सिटी इंडिया न्यूज साठी नागपूर जिल्हा उपसंपादक अनिल ढोलवार हम लड़कियों को छोड़ने गुमथला में गए गाड़ी में से शिवाजी चौक के पास चार लड़किया उ चार में से दो लड़कियों को छोड़ने ड्राइवर गया और दो लड़कियों को छोड़ने में एक गली में गया तो जाते जाते कुछ लड़कों ने चिड़ी मारी की तो चिड़ी मारी किया तो मुझे लगा कि लड़कियों को उनके गेट तक छोड़ना चाहिए तो मैं लड़कियों को छोड़ने गेट तक गया तो वो लड़की मुझे रोक रहे थे कि तू वापस जा करके के मुझे वहाँ पर उनको लड़कियों को अकेले छोड़ना उचित नहीं लगा इसलिए मैं लड़कियों को गेट तक छोड़ दिया उन लड़कों से बहस नहीं किया उनको कुछ बोला भी नहीं तो बोल रहे थे मुझे कि ठीक है तू वापस छोड़ के आ जा फिर जैसे ही मैं लड़कियों को गेट के अंदर छोड़ा और वो छोड़ के वापस आ रहा था जैसे ही वापस आता वो लड़कों ने मुझे डायरेक्टली मारना चालू किया बोल रहे थे कि तू रोका तुझे कि मत छोड़ करके फिर भी तू छोड़ने क्यों गया तो इसकी वजह से मुझे उन्होंने बहुत मारा मुझे मारने के बाद फिर वापस आए और ड्राइवर को गाड़ी से खींचा और ड्राइवर को भी मारना चालू और मार के ये मुझे डंडे से भी मारा और सिर भी फोड़ दिया है बहुत दर्द कर रहा है आप आपने उनको कुछ उल्टा बोला क्या? कुछ उज्जत नहीं किया कुछ हुजत नहीं किया उनसे कुछ बा, बगजमारी नहीं किया कुछ बात भी नहीं किया जबरदस्ती कि मारने लगे कि भाई बोला मेरी ड्यूटी है उनको घर तक छोड़ना हाँ। आप कैसे बोल रहे कि मुझे वहाँ से वापस जाओ करके मैं लड़कियों को इतनी रात को अकेले नहीं छोड़ सकता मैं उनके गेट तक बोल रहे थे छोड़ो मत यहाँ से तुम वापस चले जाओ अच्छा इसलिए मैं बोला मुझे उचित नहीं लगा लड़कियों को आज उनके गेट तक देखेंगे तो जैसी गेट के अंदर गई मैं वापस पलट गया अच्छा। जैसे ही वापस पलट गया पीछे से वो लड़के आए और डायरेक्ट मारना किया आपको अच्छा रॉड से भी मारा है भी मारा है और फर्शी पड़ी थी इसकी पत्थर की वो से सिर फोड़ दिया कितने लड़के कितने लड़के दो थे? दो लड़के थे दो ही लड़के थे दो लड़के थे पहले तीन लड़के तीन चार लड़के इधर बैठे थे हाँ। उसमें से दो लड़के पीछे पीछे आए हाँ। बाकी लड़के का गए पता नहीं लेकिन दो लड़कों ने मारा है अच्छा उस लड़के का नाम उस क्या उसमें से एक लड़की को पूछा मैंने वहाँ पे तो वो लड़के का नाम आर्यन है बोले वही शिवाजी चौक में रहता है बोले एक लड़की का नाम आर्यन है आर्यन शिवाजी चौक शिवाजी चौक बाकी कौन है पता नहीं ओके ओके ठीक है इसको देखो ना इसके जो बुक है साले पूरा गोर आ गया इसके पीठ में दिखाओ इसे ये। ये, ये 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 ठीक है ये ड्राइवर है ना ड्राइवर के पेट पे मारे हैं डंडे से ना चलो